दोस्तों, कोरोना वायरस शहर में खुलेआम घूम रहा था, जिसको देखकर सभी लोग घबराने लगते हैं और डर कर इधर-उधर भागने लगते हैं और मास्क जैसी चीजों से अपना मुंह ढकने लगते हैं। तभी एक लड़की तैयार होकर घर से बाहर निकलती है, तो कोरोना को देखकर डरने लगती है। तभी कोरोना वायरस उसको देखकर जोर-जोर से हंसने लगता है। तभी कोरोना को पकड़ने वाले आ जाते हैं, तो कोरोना वायरस उनको देखकर वहां से भाग जाता है और ये लोग उसको पकड़ने के लिए उसके पीछे भागते हैं। बहुत देर भागने के बाद कोरोना वायरस एक सिग्नल पर जाकर खड़ा हो जाता है और जैसे ही सिग्नल होता है, वो वहां से भागने लगता है, लेकिन एक बाइक वाला उससे टकरा जाता है और गिर जाता है।